अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो यार काफ़ी टाइम से छत की सफाई नहीं हुई, छत बहुत गंदी हुई है। तो मैंने सोचा क्यों ना छत को भी साफ़ कर ले, क्योंकि शौक पालना इतना आसान काम नहीं है। ये देखिए बहुत सारा गंद फैला हुआ है, टाइजर ने भी काफ़ी गंद फैलाया हुआ है, मुर्गे ने भी फैलाया हुआ है। तो सोचा आज छत की सफाई कर लें। तो मिलते हैं फिर इंशाल्लाह सफाई के बाद। अल्लाह हाफिज़। तो माशाल्लाह से दोस्तों पूरे छत की सफाई होगी। अभी आप लोगों ने भी लाइक करने में, कमेंट करने में, सब्सक्राइब करने में कंजूसी बिल्कुल नहीं करनी। तो मिलते हैं फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। माशाल्लाह से छत का व्यू देखे, टाइगर भी बहुत खुश है। आप लोगों ने बिल्कुल कंजूसी नहीं करनी। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।